How are you guys? हाय हाय हाय, इट्स बीन अ वाइल ना, काफी टाइम हो गया है। हैवन कम लाइव, बहुत बिजी था गाइस, आई स्वेप बहुत बिजी था। आई एम सो इनएक्टिव ऑन ब्रॉडकास्ट, आई एम सो इनएक्टिव ऑन सोशल मीडिया की लाइफ वाइल। हाय हर्षु, स्टॉप सेइंग सर, आई स्वेयर टू गॉड, स्टॉप। हाय हाय एवरीवन, नाइस। कैन आई से हाय कृषा? हेलो कृषा, कैसे हो गाइस? व्हाट्स अप? आर यू गाइस वाचिंग द शो? हैव यू गाइस बीन वाचिंग? आई हैवंट कम लाइव इन लाइक व्हाट, 2-3 वीक्स? या सो इफ आई कम लाइव वंस इन अ वाइल ना, लाइव का कुछ वैल्यू होता है, वरना रोज आना, रोज करना, फिर वापस जाना, इट्स अ पेन। आइवरी इज डूइंग ग्रेट, वो बैंगलोर में है, तो आई एम सर, डोंट गेट मी स्टार्टेड, मे बी क्राई ऑन लाइव, आई स्वेयर। हाउ इज लंदन गोइंग? ओके, so guys ask your questions, ask what you want to ask and we will shoot it, let's keep it quick, let's keep it crisp. Okay, I'm not gonna say hi. Okay, hi Maria, what's up? Please say Sanskriti. Okay guys, agar koi acha sa questions hai to bata dena, pooch lena. And before we get started, I know today's episode was fun, bahut maza aaya, and they've cut out a lot of the parts which honestly should have been there, aur maza aata, maybe in the uncut versions of it you'll see it. Yeah, awesome. Yeah, so you'll see that time. Okay, so you guys are watching the episodes na, kaisa laga aapko? Oh, before we get started, okay, my first question is, are you still together with Akriti? Yeah, we are together. Aaj ke episode was so good, right? Yeah. Kashish kaisi hai, Jash? Guys, I shit you not. It is so funny. It is so freaking funny that you know, it's come to such a stage ki hum aise baat kare ek dusre ke saath, aur you know, Reddit pe jaake log kuch cheeze ship kar rahe hain, खुद का फेक अकाउंट्स बना के लोग कुछ भी बोल रहे हैं, देन दे सेइंग आई डोंट कीप मच ट्रैक ऑफ सोशल मीडिया, टू बी वेरी ऑनेस्ट। आई कैन से लाइक जो भी न्यूज़ आता है मुझे, आई गेट फ्रॉम अदर्स, आई डोंट कीप अ वॉच ऑन एवरीवन एंड सी व्हाट दे से, क्योंकि मुझे घंटा फर्क पड़ता है। ओके, इट डजंट मैटर एट ऑल, बट व्हाट आई कैन से इज, सम पीपल सेड क्या, पट्टी निकालो गले से, ये सब वो सब, सो आई कैन जस्ट से आप प्लीज़ पट्टी आपकी आंखों से निकालो, बिकॉज आई थिंक यू बीइंग वेरी डिल्यूजनल and see the truth as it is. There's nothing going on, there's nothing that ever be going on, so please don't make me reject you like this, you know, publicly. Nothing, please don't make a big deal out of it guys, okay? Stop, Kashish, stop please, it's so embarrassing. Secondly, what, yeah, this whole thing, puppet, कुछ बोल नहीं सकता यार, यू कैन आस्क आकृति, सी आई डोंट माइंड, इट्स नॉट अ प्रॉब्लम फॉर मी टू टॉक, वो बात करते, शी टॉक्स मोर देन मी, मे बी आई एम गेटिंग ओवरशैडोड बाय इट, मे बी माय वॉइस इज नॉट दैट क्रिस्प, आई वुड से थोड़ा ऐसा है, सो व्हेन समवन टॉक्स एंड समवन वॉइस इज ओवरशैडोड, आई डोंट यू नो स्टार्ट शाउटिंग फॉर द अटेंशन ऑन कैमरा, बिकॉज मैं ऐसा नहीं हूँ, आई विल नॉट डू दैट। और आई थिंक एपिसोड में बोला है कि when this whole thing was happening, I told sir कि यार मैं यहाँ footage के लिए कुछ नहीं करता हूँ दूसरे लोगों तरह, and that part got cut, I would say, but ऐसा है कि मैं कैमरा के पीछे नहीं भागता हूँ, कैमरा मेरे पीछे भागता है, and other people do the exact opposite, वो लोग you know hype up करते हैं, लड़ाई करते हैं, they want to get the camera's attention, great, good for them, it's a show, you're supposed to do all that, mad respect for that, go for it, लेकिन मैं ऐसा नहीं हूँ, तो I'm just that, that's it, okay? So if you, and oh yeah, best fucking part, I don't want to talk about this guy, but Sachin. Okay, again, one small thing gets, wahi use karta hai, aur he'll be like, he'll climb up the steps again and again and again, and he'll be like, nahi, ye puppet, woh bhai, tu bol jitna tu ye bol na hai, we know the end result, we know the story, we know how much of a flipper you are, and we know everything. So तुझे जो भी बोला है वही तू बोल, इट डजंट अफेक्ट मी, आई स्टार्ट लाफिंग एंड अगेन यू गोइंग टू ब्रॉडकास्ट एंड सेइंग दिस एंड दैट, भाई तू बोल, बिकॉज द ओनली टाइम यू आर स्पीकिंग ना इज इन द वीडियोस, सामने सामने यू नॉट सेइंग शिट, बिकॉज तेरे फटती है बहुत, एंड व्हेन आई मेट यू दैट डे वाज इन द पार्टी, यू डिडंट से शिट, आई हैड टू कम लाइक ब्रो व्हाट्सएप की, आई डोंट नो व्हाई, अगेन
because again you, I think you were shitting your pants or you were scared when I met you. Kuch bhi nahi bola bhai isne. And he's trying to just act cool, I guess, put one two dance moves and that's it. But he hasn't uttered a word. तो अभी यू नो वापस घर जाके ब्रॉडकास्ट में ये सब बोलना, फिर लाइव में ये सब बोलना, आई मीन आई थिंक यू आर द बेस्ट बिहाइंड द स्क्रीन, स्टे बिहाइंड बिकॉज वी कम इन फ्रंट ऑफ मी, यू वांट टू गेट नेक्स्ट टाइम 100%. एनीवेज या थैंक यू गाइस, यू गाइस आर द क्यूटेस्ट. आई सी एडी, एडी वाज सिक गाइस, ही वाज सिक, तो एडी डिडंट कम थ्रू आउट, बट द मोमेंट एडी एंटर द फील्ड I think the vibe changed a little bit. Aur maza aaya. And you'll watch it in tomorrow's episode. Okay. Your hair care for curls, guys. Hair care. I used to use a curling shampoo. Then I use a curling gel to keep it spongy. Everyone's doing good. There was some, you know, some rumors in between. And Akriti and I are fine. It's all good. Don't worry, guys. We're all chill. Okay. You are from Coorg, right? Speak in Kannada, na please, sir. Yes, I am from Coorg. And we talk about Coorg. And that's another language separate from Kannada. So, yeah. If I speak in Coorg right now, you guys will not understand anything. For example, Undi Tacha means slightly differentiated. Uta Aita. That's in Kannada. Right? Addiction is saying bro won the genetic lottery. Hey bro, come on, dude. Don't make me blush. Bro, how is it going, yaar? Long time. Let me come online. Let me see what I can do. Video request bhejo. Maza hai. I don't know how to add. How do you add people here? I'm so, I can only see requests. Okay, sorry, my bad, right next to it. Other than that, I don't think I have anything to say regarding all the conflicts and SRP. I don't want to talk about it. I don't care about it. And if I really do, I'll say something. Okay, like for example, the small things. People go on their lives, on their broadcast, people have to go. Don't worry. I'll show it to you on the show. Okay, Akriti, I should add her. Alright, guys. Akriti, bye. She's not even watching my life. What's the point? Hi. Oh, she is. Hi, ma'am. How are you? Namaste. Kaise ho? Can you hear me? नेटवर्क इशू क्यों नहीं आ रही है आवाज? अब आ रही है. ओके, हाय गाइस, हाय बेबी, कैसे हो? हाय बेबी, बेबी कैसे हो? लॉन्ग टाइम नो सी. कहाँ हो बेबी आप? तो कहाँ हो? तो मैं मुंबई में हूँ गाइस. आज तो पहले मैं आ गई थी मुंबई में जश के साथ, तो हम लोग इसीलिए इसकी वजह से लाइव नहीं आ पाते. और काफी कुछ देख रही हूँ, तो काफी लोग काफी कुछ बोल रहे हैं ब्रॉडकास्ट में, लाइव में आके. अच्छी बात है. बोलो बोलो. आज के एपिसोड देखा आपने, आप सबने? I'm sure everyone watched it. मुझे तो बहुत मजा आया. It was crazy. वैसे भी तुम सब लोग देख ही रहे हो कि कैसे लोग मुझे शो के अंदर भी टारगेट कर रहे थे और बाहर भी टारगेट कर रहे थे हम लोग. ऑब्वियस है ये सारी चीजें, एंड इस पॉइंट से सारी चीजें, यू नो, सारे टेबल टर्न्स होने वाले हैं, क्योंकि अभी तक तो आधा शो कम्प्लीट हुआ है. हाँ, है ना जश? अब यहाँ से 55-60% हाँ, बट अब तो गेम शुरू हो रहा है. अब शुरू हो रहा है और अभी भी इतने सारे लोग हैं अंदर. देख क्या कर रहे हैं फालतू में लोग हैं. Not deserve to be there. Riding on people's backs, just hiding behind somebody else. कुछ भी नहीं कर रहे, कुछ भी नहीं बोल रहे. और फिर मुझे आके बोलने पब्लिक में. अरे यार, तू बता. Okay, Akriti, what are your thoughts? Okay,
on me being your puppet. Ye na chhu. तुम लोगों के बंदे तुम्हें ढंग से ट्रीट नहीं कर रहे, उसमें मेरी थोड़ी कोई गलती है। मेरा बंदा मुझे अच्छे से ट्रीट कर रहा है, उसको पता है मुझे कैसे ट्रीट करना है, कैसे प्यार करना है, कैसे प्यार दिखाना है, कैसे मुझे काम डाउन करना है। तुम लोगों के बंदे नहीं कर रहे, उसमें मेरी कोई गलती नहीं है भाई। ऐसा नहीं होता कि एक बच्चे को लॉलीपॉप नहीं मिलता तो रोता रहता है, वैसे आपके मतलब आप उस बंदे को नहीं मिले ना तो वो बंदा रो रहा है बस, जश नहीं मिला, ये वो आपके लिए इनसिक्योर है, फलाना ढमकाना। तो भाई एक लॉलीपॉप के लिए इतना मत रो गाइस। जिंदगी ऐसा हुआ है कि समवन कंपेयरिंग मी टू लॉलीपॉप, में एक लॉलीपॉप बन गया नॉट एनी नेगेटिव और मैं बच्चे की बात की, बच्चा जैसे नहीं रोते हैं वैसे लोग आपके लिए रो रहे हैं कि ये हो रहा था वो हो रहा था, अपने कनेक्शन पे ध्यान दो। अगर कनेक्शन नहीं है तो कैसे ध्यान देंगे, पता नहीं है क्या। बट ऑनेस्टली दैट होल थ्रोइंग थिंग ऑन यू वाज पर्सनल, इट वाज नॉट बिकॉज़ क्योंकि अब क्या ना एक दूसरे के बंदे में फेंक रहे तो उसकी बंदी दूसरे के बंदे में फेंक रहे, फिर वो उसके बंदे में फेंक रहे, मतलब यहाँ से कोई सोच के नहीं। और सबसे अच्छी बात अगर मेरे पे आए भी थे, मुझे पता था कि ऐसा जो चैलेंज वगैरह है ऐसा होने वाला है, और मुझे पता था कि सबसे ज्यादा मेरे पास ही आने वाले, क्योंकि आधे से ज्यादा वो है मैं जो फील करती हूँ, जो जैसे लगते मुझे उनके मुंह पे बोलते कि भाई मुझे मतलब नहीं पसंद, और मेरी वीडियोस भी वैसी रहती है, मुझे फर्क नहीं पड़ता मेरे बारे में क्या सोचने वाले क्या नहीं सोचने वाले, इसीलिए इन लोगों ने सबसे ज्यादा मुझ पर देखे थे। और जो बात सच है वो सच है, आधे से ज्यादा लोग अग्री कर रहे थे इन सारी बातों में, और भाई मैं लोगों की तरफ आधे से ज्यादा लोग कंटेस्टेंट जो थे वो वीडियोस में बहुत अच्छा अच्छा बोल रहे हैं और लाइव में आके बोल रहे कि आकृति ने ऐसा किया, आकृति ने वैसा किया। तुम लोग फेक हो रहे हो, तुम लोग जो असली चीजें हैं वो दुनिया को नहीं दिखाने चाहते, जो तुम लोग सोचते हो, तुम सोचते हो कि ऑडियंस के सामने आप ऐसा दिखेंगे वैसे दिखेंगे, ऑफ कैमरा तो तुम और कुछ कहते कि हाँ ये ऐसा है वैसे, वीडियोस में जाके तो बहुत चेंज हो जाते कि नहीं ऐसा नहीं है मैं तो सबसे अच्छा हूँ। भाई एटलीस्ट मेरे साथ जो होता है, मेरे को जो फील होता है मैं वीडियोस में भी बोलती हूँ और उनके सामने भी बोलती हूँ। और रही बात आज जो कशिश में फेंका गया था जो पानी, जो भी उसके लिए बातें बोली गई थी, सॉरी जो भी बातें उसके लिए बोली गई थी वो बहुत ही ज्यादा गलत थी, बिलो द बेल्ट थी। कुछ बात कर तो जो कशिश के लिए बोली गई थी वो एब्सोल्युटली वो गलत था, इसीलिए उस पॉइंट पे मैं नहीं झगड़ी उससे और ना ही मैंने उसको कुछ उल्टा जवाब दिया, वरना देने को मैं बहुत कुछ बोल दूं भाई, मुझे कमी नहीं है, मुझे किसी से डर नहीं लगता, बोलने को बहुत कुछ बोल सकती हूँ। बट उस पॉइंट पे मुझे लगा कि नहीं बोलना चाहिए यहाँ पे लड़की की बात, अगर मैं भी होती उसकी जगह, अगर मेरे बारे में कोई कुछ ऐसा बोल रहा होता तो शायद मैं भी ऐसा फट रही होती या फिर मैं नहीं सुनती किसी की बात। बट उस पॉइंट पे उस टाइम मेरा आइडिया था लेकिन आई वॉज नॉट श्योर, और अगर दे डोंट स्टैंड अप एंड करें फॉर देमसेल्व्स मोमेंट में मैं कौन होता हूँ कि बोल आई एक ये बोला है तो जाके बोलते हैं, जस्ट मेक एनी सेंस एंड यू डू द राइट थिंग बाय नॉट सेइंग इट, वाज गुड बिकॉज इज देयर एनीथिंग एट दैट मोमेंट, ना इट्स अ वेरी सेंसिटिव टॉपिक, तो फिर यू बीइंग अ गर्ल एंड आई कांट बिलीव शी थॉट यू सेड इट बट यू बीइंग अ गर्ल एंड यू टॉकिंग डिफेंडिंग योरसेल्फ डजंट लुक राइट, सो like you know you have anything wrong it's okay be the way you are, kal sab dikh jayega waise kisne kya bola kaun aapko aapka aage sorry bolti hai right ke episode mein dekho kya hai kya sabko pata chalega।
और मुझे खैर उसको इतना ज्यादा डिफेंड नहीं करना है, क्योंकि जिस हिसाब से वो शो के बाद चीजें कर रही है मुझे तो बिल्कुल भी मन नहीं उसे डिफेंड करने का जो भी है। बट उस पॉइंट पे मुझे जो लगा था कि हाँ उसके साथ गलत हुआ, उसके बारे में किसी ने गलत बोला है, तो उस पॉइंट पे मैंने बोला कि ठीक है मैं कुछ नहीं बोलती हूँ। सेकेंडली ये बात है कि मैं जितनी भी चीजें बोलती हूँ बहुत फन वे में बोलती हूँ कि किसी को दिल पे ना लगे वो सारी बातें, बट शो में ऐसे लोग थे जो बहुत पर्सनल जाके किसी के बारे में कुछ बोल रहे थे। लाइक मैंने हर्ष को मेंढक बोला, अरे मैं उसको पर्सनली कुछ गाली तो नहीं दे रही हूँ ना, या फिर कुछ खराब तो नहीं बोल रही, मतलब ठीक है एक मेंढक इधर से उधर हो रहा है, या फिर ये जो कल भी आएगा वो भी सब मजाक में बोला है। हर्ष ये लोग तो इतना ज्यादा चले जाते हैं कैरेक्टर पे, चले जाते हैं किसी लड़की के, हद पार जो होती है ना ये लोग वो करते हैं, और फिर लोग चाहते हैं कि ऑडियंस से प्यार मिले। आई नो एंड दैट्स अ रॉन्ग वे टू लुक एट थिंग्स बाय द वे, राइट? इमेजिन यू डूइंग एवरीथिंग जस्ट फॉर द ऑडियंस सेक, जस्ट फॉर द रिएक्शंस, तो फिर हाउ विल ऑडियंस नो हु यू आर इन, यू नो, डीप इनसाइड। लाइक आई नो इट्स अ रियलिटी शो और इट मैटर्स, लुक्स मैटर, पर्सनैलिटी मैटर्स, लेकिन इतना भी यू नो डिविएट मत कर पर्सनैलिटी से कि यार यू समवन एल्स देयर एंड समवन एल्स हियर, राइट? बट ये गेम बहुत ज्यादा सिंपल सा था यार, थोड़ा सा दिमाग लगाते तो पता चल जाता कि किसने क्या बोला है तुम्हारे बारे में। जैसा पहला चीज था जो मैं पहचान गई थी कि वो आपने बोला होगा, बट यार गेम गेम को लेकर लोग इतना पर्सनल हो जाते थे कि मैंने मेरे बंदे ने इसके ऊपर फेंका तो मैं भी इसके ऊपर फेंकूंगी, क्या बोलूं। आई थिंक इट्स ओके टू गेट पर्सनल इन दिस मैटर, यू डोंट थिंक सो? फिर तो मुझे बहुत पर्सनल बोला था कि आई कैन सी कि आकृति भी हंस रहा है, वहां हंस रही है, एंड इतने सारे लड़के अचानक से आ रहे हैं और अच्छे अच्छे चीजें बोल रहे हैं मेरे बारे में, ऐसा चलो कुछ चलो। एंड द बेस्ट पार्ट इज शुरू में आकृति ने कुछ नहीं बोला, ऐसा ये क्यों कुछ नहीं बोल रहे, ऐसा ये क्यों इतना चिल्ले सब कुछ देखे, बिकॉज आई वुड हैव एक्सपेक्टेड हर टू बी लाइक गुड व्हाट द हेल इज गोइंग ऑन शुरू से इफ शी वाज नॉट इनटू इट। तो मुझे लगा ये भी प्रैंक में है, वो बस देख रहे हैं कि मैं कैसे रिएक्ट करूँ, तो मैं रिएक्शन ऑल्सो कमिंग टच वे कि तो ठीक है देखता हूँ ये क्या करती है अभी। सो इट इज जस्ट लाइक अगेन आई लुक एट हर सी ओके व्हाट शी डू नाउ व्हाट शी डू नाउ, लेकिन एंड में ऐसा हुआ मैं खुद ओपन हो गया, बिकॉज सबका सीक्रेट टास्क था, लेकिन इट वॉज नॉट आकृति टास्क। बट एक पॉइंट हुआ है जब रूफी मैम आई, आई आस्क्ड शी सेड एवरीवन सास व्हेन आई आस्क्ड आकृति डू यू हैव अ सीक्रेट टास्क एंड शी जस्ट वुड गेट इन दिस गया अब तो क्या मैं, दैट्स व्हेन आई रियलाइज्ड लाइक शिट आई मेस्ड अप, बट आई डिड वांट टू से आई डिड टेल आकृति सॉरी, एंड देन आई सॉ द एपिसोड एंड आई वाज लाइक हां यार थोड़ा ज्यादा टची हो गया, लाइक आई डिड रियलाइज इट वाज हैपनिंग, सो आई टोल्ड हर आई एम सॉरी, आई रियलाइज्ड माय मिस्टेक दैट टाइम, एंड ऑनेस्टली फॉर मी पर्सनली इट वाज जस्ट फॉर द गेम टास्क, मुझे लगा मजाक चल रहा है, यू नो प्रैंक चल रहा है, तो आई वाज लाइक मैं कौन होता हूं टू स्टॉप द प्रैंक लाइक दैट, चलने दो, बट या और चलो, एंड बट शी इज ओके गाइस, आकृति क्लियर एवरीथिंग ऑफ या क्लियर कर लेना, नहीं गाइस नहीं नहीं सब सॉर्टेड था यार, उसके बाद तो सब सॉर्ट कर दिया था जैश ने, आप लोग तो जैश को जानते हो, उसको कम्युनिकेशन चाहिए, गैप नहीं चाहिए, इसको टाइम नहीं देना होता है, मैं बोल रहा हूँ मुझे टाइम दो, गाइस गाइस टाइम दो, मुझे अभी टाइम दे रहा हूँ भाई, तुम्हें मैं सीखा हूँ सब कुछ, मतलब टाइम देता हूँ अभी, इतना टाइम नहीं लेकिन टाइम देता हूँ। कुछ लोग है जो रैक करना चाहते हैं लेकिन दो सेकंड के लिए पॉज करते हैं, वो मैं हूँ। मुझे जो फील हो रहा है उस टाइम वही चीजें बोल रही हूँ, शायद मुझे इन
सारी चीजों में ध्यान देना चाहिए था, मुझे नहीं बोलना चाहिए था, थोड़ा सा कंट्रोल करती और फिर बोलती तब चीजें थोड़ा डिफरेंट होती। बट जब मेरे बारे में या फिर किसी के बारे में तुमसे रिलेटेड कोई भी कुछ भी बोलता था, मैं नहीं कंट्रोल कर पाती थी, जस्ट मेरा तुरंत एकदम इंस्टेंट रिएक्शन निकलता होगा। तुम लोग को खुद भी दिखता होगा कि कोई भी कुछ बोलेगा मैं तुरंत बोलती हूँ, मैं ऐसा नहीं कि सोचती हूँ फिर बोलूँ, नहीं ऐसा नहीं होता, मैं बहुत अनफिल्टर हूँ, मुझे जैसा लगता है जब ठीक लगता है मैं तब बोलती हूँ। अब ऐसे पसंद करेंगे कुछ लोग, मुझे पसंद नहीं करेंगे, दैट्स टोटली फाइन, टोटली फाइन, फाइन गाइस। मुझे पता ही नहीं था कि इतना ज्यादा वायरल हो जाएगा, बस वो तो मेरा स्लो फ्लो में बोल गया अभी थी। मेरी आगे की वीडियोस भी देखोगे तुम लोगों को बहुत मजा आएगा, मुझे भी मजा आ रहा है इसकी वीडियोस में, लाइक वाओ ब्रो हाउ डू यू गेट दोस लाइंस आउट, कुछ पता है, लेट्स गो, हाउ डू यू टॉक लाइक, क्योंकि मैं तो जब मैं बात करता था थोड़ा ट्रांसलेशन का थोड़ा प्रॉब्लम है, तो इंग्लिश तो हिंदी यहाँ से थोड़ा सा हो जाता है, अब तो बहुत बेटर है ऑनेस्टली गाइस, शो से अभी तक बहुत इम्प्रूव हुआ है हिंदी बहुत इम्प्रूव हुआ है, थैंक्स टू आकृति, थैंक यू मैम। बट या डैश मुझे जब चीजें खराब लगेगी मैं उसी टाइम उस बंदे के सामने जाके उससे या तो लड़ लूंगी या तो उसे क्लियर कर लूंगी, मैं पीछे जाके अपने पार्टनर को नहीं बोलूंगी कि जो जिसने मेरे बारे में ऐसा बोला ये बोला कि जाके तुम लड़ो, नहीं मैं खुद कर लेती, मैं खुद चीजें संभाल लेती, ये चीज गलत है इसने बारे में मेरे बारे में कुछ गलत बोला है, मैं तुरंत उसके पास जाऊंगी, पूछूंगी ऐसा है नहीं है, है तो क्यों है, बात खत्म। मैं पीछे से जाके किसी के बारे में पिचिंग नहीं करूंगी, तुमसे आगे नहीं बोलूंगी जश उसने मेरे बारे में ऐसे से बोला मुझे बुरा लगा ये लगा वो लगा, नहीं मेरे पास इतना दम इतना बुद्धि है कि मैं खुद जाऊंगी खुद बात करूंगी खुद क्लियर करूंगी, पीछे से आके रोऊंगी नहीं किसी के लिए कि उसने मेरे बारे में ऐसा बोल दिया। दैट्स व्हाई आई लाइक यू सो मच, thank you so much, you're the best. कल के एपिसोड में बहुत ज्यादा मजा आएगा ना, कल के एपिसोड में तो सारी चीजें पता चलेगी ना, किसने किसके बारे में क्या बोला, अभी तक किसी को भी नहीं पता था किसने किसके बारे में क्या बोला है। अरे यार हाँ पता चल रहा है ना, थोड़ी सी एवरीवन सबमिटिंग जिश वाला सीपी है कल पता चलेगा, अभी तक पता भी नहीं है, वो तो बिना जाके वो लोग ढूंढेंगे क्योंकि उस टाइम उस चार्ज में नहीं होता है। यस राइट यस, तो बस यही था। और गाइस स्केच की ऑन वांट टू गिव अ फुटेज टू यू डू नॉट गिव फुटेज टू दिस बॉय, नहीं वो तो बहुत भाग रहा है, वो बहुत भाग रहा है। हाँ, I've heard like my fans had commented कि ये बोल रहा है वो बोल रहा है, बोल दे तू। नहीं नहीं बट मुझे क्या करना, मुझे ब्लॉग करना। क्यों किया बेबी ऐसे तूने यार, क्या देखा यार तूने अच्छी। Anyways. Okay. तो हो गया मेरी जिंदगी सॉर्ट चल रही है, मैं तो मुंबई आई हूँ जैसे साथ एंजॉय कर रही हूँ, तुम लोग भी एंजॉय करो मजे करो स्प्लिट वाला देख के, काफी फैंस मिल जाते हैं यार मुंबई में। You know what just happened? I saw the most beautiful girl in the world and I hugged her. I swear, I was like, wow. Woo. My heart's beating so fast.
तुम्हारा हार्ट इसलिए बंद है क्योंकि तुम दौड़ के आए हो। तुम डोंट डोंट पॉइंट डोंट स्पॉइल अ मोमेंट लाइक दैट यार, ये क्या बात हो गई। ओके सर, कट। आपसे मैं एक पिकअप लाइन मांगते हो हर लाइफ में, वो भी नहीं दे सकते। मैं इतना कुछ कर रहा हूँ, एटलीस्ट करने दो। यू गाइस आर डेटिंग चल, हम बेस्ट फ्रेंड्स हैं गाइस, डन, फाइनलाइज, लॉक कर दूँ लॉक। नहीं गाइस, मैं बेस्ट फ्रेंड, गाइस गाइस बेस्ट फ्रेंड्स, आखिरी दिन हम बेस्ट फ्रेंड्स हैं। ओके मैं भी जा रहा हूँ, क्या मैं भी जा रहा हूँ, मैं बाहर जा रहा हूँ, बाहर जा रहा हूँ। वही एग्जैक्टली दैट। और बाकी सब गाइस, थैंक यू फॉर द लव, थैंक यू फॉर सपोर्टिंग अस थ्रू आउट एंड यू नो बीइंग देयर फॉर अस। आई थिंक मैटर्स अ लॉट कि आप लोग इतने सारे एडिट्स करते हो, इतने सारे कमेंट्स करते हो, एंड यू गिव अस अपडेट्स, यू गिव, यू टेल अस व्हाट पीपल आर सेइंग, इवन दो हम रिएक्ट नहीं करते, इट्स गुड फॉर अस टू नो। एंड या कांट वेट टू शूट सम गुड कंटेंट फॉर यू गाइस, पुट इट आउट देयर। क्योंकि यार क्या होता है ना, जब हम दोनों मिलते हैं बहुत दिनों के बाद, तो हम कुछ नहीं करते, बस चिल करते, मजे करते हैं, रिलैक्स करते हैं, और मन ही नहीं करता यार। देख इतना इनएक्टिव होते हैं हम कि क्या है बोल सकते हैं। रियलाइज की शिट यार, शुड कम बैक टॉक टू यू गाइस, बिकॉज यू गाइस टेल अस दैट वी इग्नोर यू गाइस व्हेन यू टुगेदर एंड यू रिमाइंड अस एंड वी चलो यस यू आर राइट, बट हो जाते हैं आई गेस यू अंडरस्टैंड, यू अंडरस्टैंड। वन सेकंड, समबडी सेड समथिंग, प्रैक्टिस कैसे चल रही है, शी इज डूइंग अ म्यूजिक वीडियो तो वो प्रैक्टिस कर रही है क्या? हम लोग मिलते हैं एक दिन बाहर। I don't know, all right then. आप दोनों डांस कर रहे हैं के लिए, वो भी बाय गाइस, सी यू, टेक केयर, अडियोस, आई एम गोइंग, बाय, मच लव। गाइस व्हाट हैपेंड देयर, आई हैव नो क्लू, बट थैंक यू गाइस, माय बैटरी इज एट 2% एंड आई एम गोइंग टू गो, लव यू ऑल, टेक केयर, बाय बाय, बाय बाय गाइस। आगे में उड़ के प्लेन से मत करें, क्यों क्या बोल रहे, बाय।